नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में आप देखेंगे पंचमुखी गुड़हल। इसमें देखिए इतना कितना लाल और देखने में इतना सुंदर है। इसमें अभी छोटे छोटे कलियां भी आ रही। ये इधर भी, ये जूम करके आपको दिखाता हूँ मैं। ये है, इधर भी इसके फूल एक और है इधर। ये कितना फैला हुआ है, अभी फैलेगा और थोड़ा और। एक इधर भी इस साइड में, ये थोड़ा सूख रहा है। ये एक्चुअली एक दिन पहले खिला हुआ है। इधर भी इसके इतने कलियाँ हैं। एक कली इधर इधर। ये छोटा सा गमले का में लगा हुआ है देखिए, लेकिन इसमें फूल इतने सारे आ रखे हैं। देखने में कितना ज़बरदस्त है।